आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रही है वह उत्तर नहीं दे रही है। तू क्यों दे रही है फिर उत्तर? तेरा क्या मतलब है जब हम कर रहे हैं? भाई तो पे क्या असर पड़ रहा है ना बता दे। तू एकदम का वो बोल पड़े बीच में। हम अपने आप वाई से बात करेंगे। तू क्यों कूदे बीच में?